भूतिया हाथी का कहर, एक डरावनी और भावनात्मक जंगल की कहानी। 500 शब्दों में। बहुत समय पहले की बात है। एक घना और रहस्यमय जंगल था, काला वन। इस जंगल में एक हाथी रहता था, मोती, जो बाकी जानवरों से कुछ अलग था। उसका रंग दूध जैसा सफेद था और उसकी एक आंख जन्म से नहीं थी। बाकी जानवर उसकी इस विचित्रता का मजाक उड़ाते, बच्चे उसे देखकर डरते और बड़े जानवर उसे जंगल का अपशगुन कहते। मोती बहुत भावुक था। वह चाहता था कि सब उसे अपनाएं, उसके साथ खेलें, बात करें, लेकिन उसका मजाक और डरावनी छवि उसके अकेलेपन को और गहरा कर रही थी। दिन ब दिन वह और उदास होता गया। उसे यह समझ नहीं आता था कि उसकी बनावट ही उसकी सबसे बड़ी सजा क्यों बन गई। एक दिन बारिश के मौसम में जंगल में तेज आंधी आई। पेड़ उखड़ने लगे, नदियां उफान पर आ गईं। सभी जानवर इधर उधर भागने लगे। उसी दौरान एक बड़ा पेड़ गिरा और मोती के ऊपर आ गिरा। किसी ने उसकी मदद नहीं की। सबको लगा एक भूतिया हाथी गया, अच्छा हुआ। उस दिन के बाद जंगल में कुछ अजीब घटने लगा। हर पूर्णिमा की रात को सफेद धुंध के बीच एक विशालकाय सफेद हाथी दिखाई देता, जिसकी एक आंख से नीली रोशनी निकलती थी। वह रात के अंधेरे में चुपचाप चलता, लेकिन जहां से गुजरता वहां पेड़ टूट जाते, नदी का पानी जम जाता और जानवर भय से कांपने लगते। जानवरों को समझ आ गया, यह मोती की आत्मा है, जो अब जंगल में डर का प्रतीक बन गई है। जिस जंगल ने उसे अपनाया नहीं, वहीं अब उसकी आत्मा का निवास बन चुका था। अब कोई भी उसकी हौंसी नहीं उड़ाता था। सब उसे भूतिया हाथी कहकर डरते थे, लेकिन हर बार वह आत्मा किसी को नुकसान नहीं पहुंचाती थी। वह बस आती, जंगल में घूमती और चुपचाप चली जाती, जैसे अपनी उपेक्षा का बदला नहीं, बल्कि अपनी उपस्थिति का एहसास करवा रही हो। एक दिन एक नन्हा हिरण का बच्चा जंगल में खो गया। रात हो चुकी थी और भूतिया हाथी की आहट सुनाई देने लगी। सब जानवर डर के मारे छिप गए, लेकिन सुबह जब सूर्य निकला तो वो हिरण का बच्चा सुरक्षित अपने घर के पास सोया हुआ मिला। उसके पास कुछ बड़े सफेद पैरों के निशान थे। तब जानवरों को समझ आया, मोती अब केवल भूत नहीं, जंगल का रक्षक बन गया है। जिसे उन्होंने कभी अपनाया नहीं, वो अब उन्हें अंधेरे से बचा रहा है। अब हर पूर्णिमा की रात जानवर मोती के लिए कुछ फूल जंगल के बीचों बीच छोड़ देते हैं, एक पश्चाताप और श्रद्धांजलि के रूप में। और सफेद धुंध में वह विशाल छाया बस एक पल के लिए दिखती है, मानो कह रही हो, मैं अभी भी यही हूं, भले ही भूत बनकर।